वैसे बोलो तो दो शब्द आज रोड के बारे में बोलो तो कुछ। अरे तो फेसबुक में कर लो है। बस ये आज देवतौली में जेसीबी पहुंच गई है और बहुत बड़ी खुशी की बात है पांडे जी की मेहरबानी से, और हम लोग भी बड़े खुश हैं। बहुत बहुत धन्यवाद इन लोगों का और सरकार का भी। इतनी मेहनत करने के बाद इन लोगों ने बड़ा अपूर्व समर्थन हम लोगों को दिया, तो बहुत बहुत धन्यवाद। आप सीधे वही उतारो। हाँ हाँ, अब तो सीधे घर में उतरेगी ना, अब तो सीधे घर में उतरेगी। और खेत में उतरेगा राशन सीधा। कल कर दूंगा मैं उसको बीच में। भाई मैं गाड़ी आप जरा समझ ले मेरे।